एक कमजोर दुबली पतली सफेद बिल्ली रोज स्कूल जाती, जहां सब उसका मजाक उड़ाते और उस पर हंसते। रोज रोज के इस अपमान से तंग आकर उसने खुद को बदलने की ठानी। वह एक जिम गई, जहां पर जिम ट्रेनर ने उसको आज का सबसे चमत्कारी पाउडर दिया। फिर वह जिम में डंबल उठाने लगी और पाउडर शेक पीती और दिलजान से खूब मेहनत करती। घर पर पहुंचकर हैवी डाइट लेती। धीरे धीरे उसकी बॉडी मजबूत होती गई और कुछ महीनों के बाद जब वह मस्क्यूलर बनकर स्कूल लौटी और सबके सामने अपने बाइसेप्स फ्लेक्स किए, तो वही लोग जो उस पर हंसते थे, सभी दंग रह गए।